Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi wa alaikum salam. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات، عملوں کا مدار نیت پر ہوتا ہے، کہ نیت انسان کی سب سے پہلے ہے، نہیں تو پہاڑ جتنے جیسے عامل ہو بغیر نیت کی کھوکھلے ہو جاتے ہیں، تو یہ نیت جنسی ہے، ہم لوگوں کی نیت نبی کریم کی رضا خوش آمد اللہ کی رضا. اچھا جی، تم لوگوں کی خوشی کے لیے خدا جب کسی کے عمل میں قبولیت دیتا ہے تو علامت ہوتی ہے، تو یہ بھائیوں نے مل کے پڑا ہوا ہے، یہاں آقا کو ہدیہ بھیجنا، جشن ولادت مصطفیٰ، قرآن شریف. اب یہ دنیا میں ناممکن کہیں اتنا پڑا گیا، 100 کروڑ، 70 کروڑ، 80 لاکھ قرآن کا ختم، یاسین شریف 200 کروڑ، 90 کروڑ، 40 لاکھ کل شریف، 96,000 ارب خرب، 70 خرب ارب، 95 کروڑ درود شریف، 99,000 ارب خرب، 92 ارب، 50 کروڑ تقریباً، درود تفریجیہ 1 ارب 4 کروڑ، 90 لاکھ. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ قبول کرے اور ریاکاری اور دکھاوے سے بچاوے، اور جو اس میں غلطیاں ہوئی ہیں وہ معافی دے دے، اللہ تعالیٰ رحمت کی نظر سے قبول کرے. یہ ہماری ضرورت ہے، آقا جی کی ضرورت نہیں ہے. بس طرحوں کو یار ہمارا امین فیاض مبارک صاحب اصل ثواب کتاب اللہ یاسین شریف کل شریف درود شریف درود تفریجیہ الى روح سید الوجود عین اصل الوجود خیر الوجود علامہ جل وحدیتم واصلة منا إلى جنابه الرفيع إلى جنابه الشريف فجل عندك نبيك من المقبولين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من أعطيت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك أستغفرك في هذه الساعة المباركة. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا جميعا من كل وصف لبيب يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك ومحبته
مشاهدته صلى الله عليه وسلم الشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام آمين. اللهم اجعل هدية واصلة مقبولة منا إلى جنابه الرفيع إلى جنابه العظيم إلى جنابه الكريم آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محنت کیے بھائیوں نے جزاک اللہ خیر, ہمت کر کے کافی پڑھا پڑھائی ہے, یہ ہدیہ خدا کرے مقبول ہو جائے. اس میں جیسے زبر کی غلطی ہے یا کچھ گڑبڑ نیت کی ہے اللہ تعالیٰ معاف کر دے اور اپنے فضل اور رحمت اس پر رکھے, اس پڑھائی پر خاص رحمت رکھے کہ ہم اس قابل تو نہیں ہیں, یہ اتنا جو پڑھا ہے. اللہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. Yeah.
दुरूद हम फकीरों की सरवर पे लाखों सलाम हम फकीरों की सरवर पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम वो ज़बान जिसको सब कुन की कुन हुकूमत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम दूरो नजदीक के सुनने वाले वो कान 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 गाने ले ले करामत पे लाखों सलाम गाने ले ले करामत पे लाखों सलाम उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम जहां मिल्क और जौ की रोटी रिजा रोटी वीजा उस शिकम की कनात पे लाखों सलाम उस शिकम की कनात पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने की प
मत पेला खो सला उस निगाहे नायत पेला खो सला मुस्तफा जाने रहमत पेला खो सला शमाए बज में हिदा बड़ी माजरत के साथ मैं बहुत बीमार रहता हूँ। बड़ी मुश्किल से हिम्मत करके आता हूँ ताकि आपके साथ शरीक हो जाऊँ। नीयत पर हो गया तकरीरें रखी करते हैं लोग, अच्छी बात है, खुशी मनाते हैं। आका जी ने एक दफा किसी मोहब्बत सारे को कहा, मन फरे हा बेना, जो हमसे खुश होता है हमारी खुशी करता है, हम भी उससे खुश हो जाते हैं। लेकिन इसके साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल का भी कहा है, अगर अमल नहीं करना और ऐसे गाने की तरह गाना है, रुखसी तौर से थोड़ा सा फ़ायदा होता है या नहीं होता है खुदा जाने। नबी करीम क्या हुक्म, बहुत बड़ा हुक्म है, जिस बात का कह दें उस बात को करना चाहिए। ज़बरदस्ती करवाना, ज़बरदस्ती दाढ़ी रखवानी, ज़बरदस्ती कोई संतों पर चलाना, ये ठीक तो नहीं है। अब बहुत लोग जो कहें यहाँ बैठे हैं, इल्म उनको है, समझ है, अकल है, लेकिन नबी करीम की कोई अहमियत, उनके हुक्म की खौफ, समझ गए नहीं। अब वाकियात सुनाए थे, बहुत वाकियात हैं सहाबा के, कितना डरते थे सरकार से और जो कहते थे कैसे करते थे वो काम। अब जिस बात की परवाह नहीं है तो बताओ, इस सारा बैठना करम से तो खुदा कबूल करेगा, इकट्ठे तो हो गए हैं, लेकिन हो सके ना भी कबूल हो। हर ये कोशिश करे पांच वक्त की नमाज वक्त पे, और दाढ़ी थोड़ी ज़रूर रखें, एक इंच डेढ़ इंच दो इंच, हुक्मन सुन्नत है, हुक्म किया है। कस शुवारिब वाफुल्लुहा, मूछों को काटा करो और दाढ़ी ज़रा छोड़ दिया करो। मूछें वाज़े रखते हैं, मुंह में पड़ती हैं इतनी बड़ी बड़ी, फिर आधी नाक से नकता है, कुछ करता है, तो इस तरीके से नहीं होता है सफाई। तो मूछों को काटे आदि इधर तक बारीक रखे, और दाढ़ी शरीफ सुन्नत शरीफ इसको कदर से रखे, बेकदरी से ना रखे,
उसको कंघी लगाए, तेल लगाया, अतर लगाए, और दिल में ख्याल रखे ये सुन्नत शरीफ है रसूल अल्लाह की। और अगर उसको नस मलामत करे या दोस्त मलामत करे, बोले ठीक है गुनहगार हैं, ओफ हमारा नेक अमल भी नेक अमल नहीं है, बुरे अमल तो हम सब फंसे हुए हैं। तो पहले भी एक दफ़ा कहा, मैं बीमार हूँ बोला नहीं जाता, लेकिन कम से कम थोड़ा तो बोल लो तो जोर देता हूँ अपने पर, और जोर से बोलता हूँ। बताओ क्या बोलें, अल्लाह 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 इकट्ठे होने को हो जाते हैं, जैसे शो कर ली इकट्ठे हो गए। हम बहुत बड़ी बातें तो नहीं करते हैं, छोटी बात भी क्या करें, हालांकि अमल ठीक नहीं है। अब देखो अक्सर दाढ़ी भाइयों ने अस्तरा लगाया हुआ है, अब ये ज़बरदस्ती की दाढ़ी तो ठीक नहीं है, उस भाई ने भी मुंडी हुई है, वही पता नहीं था सुन्नत है। ये जैसे कोई कहता मेरी मर्जी मैं रखूँ ना रखूँ, रसूल अल्लाह की बात में मर्जी चलानी चाहिए, थोड़ी सी रख लो एक ही शादी से, क्योंकि इल्म आम है। लेकिन दिल स्याह हो जाए, दिल में नुक्स आ जाए, आका जी ने कहा अला अन्न फिल जसद मुदगतन इज़ा सलह सलह जसद कुल्लु व इज़ा फसद फसद अल कल्ब कुल्लु जसद कुल्लु। इंसान के दिल अंदर एक लोथड़ा है, दिल है, अगर ये ठीक हो जाए सारी चीज़ ठीक हो जाए, और ये बिगड़ जाए सब कुछ बिगड़ जाए। और आप कायलूब तस्तवीद, दिल को जंग लग जाता है, सावर का जंग कैसे उतरेगा, का बहुत जिक्र अल्लाह का करना इससे दिल का रंग उतरता है। अब बताओ एक चीज़ की सदा करनी है तो उसे सारी चीज़ें होनी चाहिए ठीक, अब कैसे करके सारी ठीक। एक मोटर किसी बात ले जाओ उसका पहिया भी ख़राब हो और उसमें नुक्स हो, तो ठीक करने वाला ठीक नहीं करेगा, बोलेगा ले जाओ ये तुम फी सबीलिल्लाह खैरात कर दो, तुम्हारा बाप तो मर गया होगा ना, उसको सवाब पूछाओ। हाँ तो क्या बोले, बोले नहीं बाप जिंदा है माँ मरी है, मौत से भी लोग नहीं डरते हैं। आका जी ने कहा फ़खर ज़िक्र हाथ में लज्जात, मौत को बहुत याद करो, बहुत याद करो, मौत को क्या याद करें, मजाक करते हैं मौत का। बल्कि जहाँ आदमी मर जाता है वहाँ भी मजाक करते हैं, सिगरेट पीते हैं खड़े होकर, और मैयत उसके घर का आदमी मरा हुआ सिगरेट पी रहा है, इतने दिल सख्त हो गए बताओ। आका जी ने कहा मुश्किल हो गया बोलना, क्योंकि इसे अपना बोझ उतारे। इधर राय तो हवन मतलब याद, अगर देखे कोई जो व्यक्ति मर्जी करता है
और कोई किसी की संतान नहीं है, अलैका बिखासत नफ्सिक, तो अपने आप को संभाल, औरों को दखल मत दे। और बेअदबी करेगा या आपका क्या आखिर जवाब देगा, दाढ़ी वाले क्या करते हैं, मेरी दाढ़ी सभी करते हैं। तो ये वक्त ऐसे है जो बुजुर्गों ने कहा कि कोई मजबूर हो तो नसीहत ना करे तो अच्छा है, किसी को कहे नहीं। बताओ किसको कहें, घर में किसको कहोगे, तुम खुद बेअमल हो, तुम्हारे अखलाक अच्छे नहीं है घर में। और मौत जैसी है जैसे किसी और के लिए बनी है, हमारे तुम्हारे लिए नहीं बनी है। नबी करीम ने कहा मौत को बहुत याद करो, ये देखो ये बैठा हुआ है डॉक्टर साहब, पता नहीं कैसे फंस गया हम लोगों के साथ मुसीबत में, लेकिन थोड़ी दाढ़ी रख ली है 1-1.5 इंच और तस्बीहें पढ़ता है कि मुसीबत ना आए रहमत आए। हाँ तो लगा हुआ है, और ऐसे भी हुकूमत ने सख्ती की हुई है, तो इसलिए लोग बड़ी मुसीबत में। इसलिए मैं आप लोगों से कहता हूँ, मुझसे कुछ बोला नहीं जाता, अपने आप को खुद संभालो। अगर पकड़ पकड़ के दाढ़ी रखाऊँ, पकड़ पकड़ के ये करो ये करो, ये देखो साथ बैठा हुआ है अकड़ वाला अफान, मैंने 10-12 जमातें पढ़ा, फर्स्ट किला शेप की हुई है, बोले शेप की हुई है, शेप बोलते हैं शेप। नबी से मोहब्बत करनी अच्छी बात है या बहुत बुरी बात है? नबी से मुँह फेरना, नबी करीम शफी अल-मुज़निबीन है, शफाती कबायर कहते हैं, मैं उनके लिए भी सिफारिश करूँगा जिन्होंने बड़े बड़े गुनाह किए होंगे। देखो नबी करीम कितने रहमत वाले, गम में रहते हर वक्त, गम में खुश नहीं रहते। अल्लाह इसलिए में से बोला नहीं जाता, वो थोड़ा पढ़ लो नजर आसी नजर से मुस्तफा की नजर मांगा, मारी देखी तो हो जाए दिल पे सितम, मारी शाह जी का गम काश बस
बस जाए दिल में शाह जी का गमवार, नजरों का कारी है अल्लाह कसम वार, नजरों का कारी है अल्लाह कसम। सिफाकारी खड़ा ये इधर आता जाता वाकिफ है। हाँ जरा खड़ा हो जा भाई, तू मानदे से मानदे से कमाई अच्छी हो रही है आजकल, तो दाढ़ी शाड़ी ना शेव कर फंस गिरा, क्योंकि दुनिया वाले तो खुश नहीं होंगे, वो तो हंसेंगे, औरत भी तेरी खुश नहीं होगी तेरे से। औरत खुश है भाई, मैं नबी करीम किसी से कहा साहबा कह रहे किसी को किससे मोहब्बत हो तो उससे बता दे, तो मैं आपको बता रहा हूँ मुझे सच्ची मोहब्बत है तुमसे, वल्ला और दिल से मोहब्बत है। फसाद के वक़्त लोग एतराज़ करते हैं, दीन का मजाक करते हैं, तुमने ऐसी मुसीबत में दाढ़ी रख ली है और अच्छी दाढ़ी रखी है, इससे कम नहीं करो, इतनी रहने दो, बैठ जाए। दिल वाला है, दिल मजबूत है, रख रही है दाढ़ी, वरना इसकी दाढ़ी मुंडवा के छोड़ते, दाढ़ी का मजाक उड़ाते हैं, सुन्नत रसूल का मजाक उतर, और किसकी सुन्नत है, उनका नाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा, वो शफात नहीं करेंगे तुम्हारी बख्शिश मुश्किल है। मैं बोल नहीं सकता, मजबूरन बोलता हूँ। वो शेर बड़े अच्छे हैं, नजर मुस्तफ़ा की मांग ले, एक चीज आदमी बोलता है आराम से बोलता है। मैं जल्दी जल्दी किसको कहता हूँ ये बात बता दूँ, मैं खुश हो जाए, नबी करीम को खुश कर ले। अब तू तो रख से बैठा है, डॉक्टर साहब है, डॉक्टर साहब खुश हो चाहते हैं तो मुंडे नहीं, वो तो नहीं चाहते तो दाढ़ी रखे, तो इसलिए बोलना आजकल बड़ा मुश्किल है। कोई जाहिल नहीं है, इल्म बहुत है, तालीम काफ़ी है, लेकिन दिल पत्थर हो गए, दिल सख्त हो गए। क्या बोलना, तकरीर आती नहीं है मुझको, किस जाहिल नहीं है, अक्सर पढ़े लिखे हैं सारे, बोल दो मकर करेगा तुम्हारे साथ, बल्कि हाँ जी आप कहते हैं जज़ाकअल्लाह खैर, आप बहुत अच्छे आदमी हैं, आपसे मिलके खुशी हुई, बस जान छोड़ो। अब बात क्या करूँ मैं, इससे हदें तो ही फ़ायदा नहीं है। नबी करीम फरमाते हैं दिल पत्थर हो जाए
कोई फायदा नहीं। और दिल किससे नरम होता है, इनको आदत नहीं है। फिर इंसान साथ रहे, उसको बताए इनकी चीज़ ये फ़ायदे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े रोज़ 1,000, अल्लाह अल्लाह पढ़े 1,000, अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़े 1,000, क्या कहते बहुत बड़ा है। क्या किसी को सिखाओ, जिक्र अज़कार से दिल नरम होता है, जंग उतरता है। तो इंसान का दिल खुदा रसूल की रहमत की बातें कबूल करता है, खुशी होती है। तो अब ये चीज़ ख़त्म हो गई है, इसलिए मैं आके बैठ जाता हूँ, बस दुआ कर देता हूँ आपके लिए भी अपने लिए, चला जाता हूँ। दिल जैसे सख्त हो गया। और दिल का इलाज असर रूहानी इलाज अरसा से चाहिए। पाबंदी के साथ जिक्र करे, पाबंदी के साथ दरूशी पढ़े, पाबंदी के साथ नमाज पढ़े, फिर जाके दिल नरम होगा, हल्का होगा। ऐसे है नहीं। माँ बाप है घर में, वो भी आज़ाद है। तो इतनी मुसीबत आ गई है, इतनी मुसीबत आ गई है, इससे बड़ी कोई मुसीबत नहीं है। जिसकी दीन में मुसीबत आ जाए, उसको ना कुरान अच्छा लगे, ना दुरूद शरीफ अच्छा लगे, ना ला इलाहा इल्लल्लाह अच्छा लगे, नहीं पढ़ते। इधर हम इनको पढ़ाते हैं, सिखाते हैं, जारी करते हैं, मिन्नत करते हैं, इखलाक से बोलते हैं, कोई मान लेता है, वरना उसकी मुसीबत आ जाएगी, हालात ख़राब है। फिर कहते से हालात अच्छे होंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने से गुनाह माफ़ होंगे, दरूद पढ़ने से अल्लाह ताला रहमत करेगा। ये चीज़ें सिखाते हैं आज से आते, फिर ये पढ़ते हैं थोड़ा थोड़ा। और तुम्हारे साथ मोहब्बत की, दोस्ती की, यारी दोस्ती लगा दिया ना, थोड़ा दाढ़ी तुमने रख ली, और वजीफे भी पढ़ लेते हो, और रोते भी रोते हो। पहले रोते थे, रोना भी आता है। तो तरीके से लगाया, तरतीब है उसके, निज़ाम है। तो निज़ाम से क्या है, इस तरतीब की तरतीब से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो, ऐसे दुरूशी का तरीका है, ऐसे ये चीज़ें हैं, फिर दुआ मांगो। तो तुमने बात मानी, कुछ चल के दिल नरम हो गया, नहीं हो गया, वरना तुम्हारा दिल यानी वट वरने पत्थर की तरह हो गया था। डॉक्टर साहब है ना, अब तो हमारे पास बैठते, खुदा का फजल है हमारे पास आके बैठते हैं, अल्लाह का फजल, अल्लाह की रहमत। नहीं तो इधर उधर बैठते, अंग्रेज़ों की तरह हालत होती और अंग्रेजियाँ बोलते रहते। इंसान को एक दिन मरना तो है, लेकिन मरने का सोचता नहीं है कि मरना है तो होगा क्या, खेला छूट जाएगा, कब्र में हिसाब किताब होगा, मुनकर नकीर आएंगे फरिश्ते, बोलेंगे इधर आओ क्या करता रहा, अब अताब क्या होगा, और कब्र में बंद करके चले जाते हैं। तो खुदा का खौफ हमको करना चाहिए। मैं डरता हूँ, मैं तुमको खुदा का खौफ कहूँ और मुझे खुदा का खौफ ना हो, तो ये तो ठीक नहीं है ना। बस हालात कैसे हैं, महंगाई हो गई है, हालात कैसे हैं, ये हो गया हो गया। और इंसान का जो तकवीयत जिक्र से होती है, किसी चीज़ से नहीं, हर वक्त जिक्र, दुरूद, हर वक्त अस्तग़फ़ार, दिल में तकवीयत आती है रूहानी, ये करते नहीं हैं। और दोस्त मिल जाए अच्छा, उससे सोहबत हो, वो सिखाए तो हो जाता है। लेकिन दोस्त भी ऐसे ही हैं, हाँ भाई कैसे हालात हैं, हालात हैं, महंगाई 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 महंगाई, अब बताओ कैसे ठीक करें, लोगों को समझाएं तो पता है उनको, पता है
अंधे नहीं है, जान के अंधे हुए। नमाज का पता है, नमाज पढ़ने को दिल नहीं करता। ये तो हमारी सोहबत से ऐसे अच्छे हो गए बेचारे, साथ बैठ बैठ के, वरना ये का हमारे घर क्या बैठता था हमारा। अब इतना दोस्त हो गए, ऐसी मोहब्बत हो गई इसका रोता, और मैं उसको देखता हूँ, मैं कहता हूँ शुक्र है तुम्हारी शक्ल देखी, वल्ला इतनी खुशी होती। भाई क्या करें, जाएं क्या करें, लोग तो ठीक नहीं हो सकते, कैसे ठीक करें इनको। भाई मैं तो थक गया हूँ, बोला नहीं जाता, हंसा नहीं जाता, इधर से तैयारी करता हूँ, जोर से कपड़े डाल, ये डाल वो डाल, फिर आके बैठता हूँ, तुम लोगों से बातचीत करता हूँ। दाढ़ी छोटी रखी है, बीवी भाग जाएगी, डर रहा है। इंसान ने कुछ सोचना चाहिए। नबी करीम से बढ़ के कोई अमल वाला नहीं था, कोई तकवे वाला नहीं था। नबी करीम से बढ़ के कोई रहम वाला नहीं था, और मौजज़ात वाले थे, करामत ही करामत, मौजज़ात। उन पर भी इतबार नहीं है, ये बात गलत कहते हैं। तो बहुत लोगों पर अफसोस होता है, लेकिन कुछ दुआ करते हैं, कुछ बोल देते हैं, बाकी अल्लाह की मर्ज़ी, हदायत दे ना दे उसकी मर्ज़ी है, लेकिन चाहता हूँ हदायत है। अल्लाह बहुत दुख होता मुझको, पढ़े लिखे लोग, किताबें पढ़े हुए हैं, हदीसें पढ़े हुए, सब कुछ, कोई परवाह नहीं। कुरान पढ़ सकते हैं, एक सिफारा आधा सिफारा नहीं पढ़ते होंगे, तो ख़त्म करूँ चलूँ क्या करूँ, तो से फ़ायदा तो है नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद, अल्लाहुम्म या अरहमर राहिमीन, अल्लाहुम्म अहदिना फीमन हदैत व आफिना फीमन आफ़ैत व तवल्लना फीमन तवल्लैत व बारिक लना फीमा अतैत व क़िना वसफ़ना बिरहमतिक शर्र मा क़ज़ैत إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت اللهم نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك وصلى الله على سيدنا مشكل سے دعا مانگی 80 साल का हो गया हूँ, मुश्किल से चलता हूँ, मुश्किल से चलता हूँ। अल्लाह अल्लाह दिल में हो कोई, दिल
नबी करीम ऐसी ज़ात है, आप दुरूसी बहुत पढ़े देखे आप सुकून तारी हो जाएगा, और बहुत पढ़े उनका दीदार नसीब हो जाएगा। तो दुरूसी बहुत पढ़ा करें, ये मैं कह सकता हूँ, मैं दुरूसी बहुत पढ़ता हूँ, तो कभी कभी उनकी तरफ से पैगाम आता है, कोई बातें बताने की नहीं है, तो खुश होते हैं, कहते हैं मेरे अमीन तुम सब से जुदा हो, तुम सब से जुदा। दूसरी बात पढ़ता हूँ, आप पढ़ें आप कभी कहेंगे, और नहीं बता सकता हूँ। चलो हाँ भाई, इंशाल्लाह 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 मगर दिल में वो कोई, दिल में